हरिओम। सर्दी का समय आ गया है। मैं अगर खांसते खांसते आप ज्यादा बहुत काफी परेशान हैं, तो मैं आपको ऐसा एक घरेलू उपाय बताने जा रहा हूं जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और बहुत इतना कष्ट होता है, जैसे ही हम सोने जाते हैं, किसी काम में होते हैं, कोई भी काम करते हैं, खाएं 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 खांसी खांसते रहते हैं। और खांसने से जो है लगता है फेफड़ा कमजोर हो जाएगा, फेफड़ा में छेद हो जाएगा। और जब बिगड़ जाती है खांसी, तो कोई भी जो है दवा जब खाते हैं तो उसका हमारे ऊपर असर नहीं पड़ता है। तो हम जो है आपको जो बताने जा रहे हैं, अदरक। अदरक के टुकड़े को आप ऐसा कीजिए कि जब भी खांसी उठती है, आप क्या कीजिए कि अदरक का टुकड़ा लेकर के और सेंधा नमक, एक चुटकी सेंधा नमक और अदरक के रस को धीरे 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 उसको चूसिए। जब धीरे धीरे आप अदरक के टुकड़े को रस को जब चूसना शुरू कीजिएगा, तो आपके अंदर गले में जो भी यानी कि एंटी एलर्जिक का काम करता है, जो एलर्जी हो जाता है किसी भी तरह का गर्दन से और यह चेस्ट के बीच में, वो तो जितने भी कीड़े हैं, गलत बैक्टीरिया है, धीरे धीरे जाकर को मारेगा दुश्मन की तरह। और आप जब पानी पीजिए तो ठंडा पानी कभी मत पीजिए, गुनगुने पानी का सहारा लीजिए। गुनगुना पानी आप जब तक खांसी है तब तक पीते रहिए। केला मत खाइए, दही मत खाइए, इस चीज से आप परहेज कीजिए। पेट में आपका जितने भी तरह से जो भी गलत यानी कि कहीं से आप पानी पी लेते हैं, कोई गलत चीज खा लेते हैं, जिसके चलते बैक्टीरिया जो है गले में आकर करके टॉन्सिल्स बढ़ जाता है, उसमें काम करेगा। और लवंग जो है मुंह में दबा करके रखिए, देखिए किस तरह से जो है जादुई चमत्कार करता है। तो खांसी के लिए हमने जो बताया, अदरक वह रामबाण है, वो दवा उसको आप इस्तेमाल कीजिए और खांसी से छुटकारा पाइए। प्रिय मित्रों, खान पान लाइफ स्टाइल बदल जाने के चलते हम अपने शरीर में अनाप शनाप गलत चीज डाल देते हैं। सुबह सुबह में सर्दी का मौसम आ गया है, सभी को, जिसको खांसी है उसको भी और जिसको नहीं हो, मैं बता रहा हूं कि आप गुनगुना पानी ही सुबह में पीजिए। गुनगुना पानी पीने से आपकी पाचन शक्ति भी ठीक रहेगा, आप शरीर आपके तरोताजी बनी रहेगी। अगर जाड़े के मौसम में हो सकता है तो आप दिन भर गुनगुना पानी पीजिए और जादू जैसा चमत्कार देखिए। किसी भी तरह के आप पेट के समस्या से वंचित रह सकते हैं। अगर पेट में किसी भी तरह का कब्ज और किसी भी तरह की अगर बीमारी है, तो आप इसको इस्तेमाल करके और सुखी और स्वस्थ रह सकते हैं। हरिओम तत्सत।